वेलकम बैक। अच्छा, तो अभी आते हैं 1986 की फ्रेंच गाड़ी है सेट्रियन 2CV। ये 1986 की गाड़ी है। ये है दोस्त मेरे 1966 की गाड़ी सेट्रियन की ME6 फ्रेंच ये मैन्युफैक्चरर है। ये 1973 की सेट्रियन की डी स्पेशल नाम से है, डी स्पेशल सेट्रियन। अच्छा, ये जो गाड़ी इसके बाद मैं आपको दिखाने जा रहा हूँ, ये वाली वॉक्सवैगन बीटल, ये तो बहुत ही पॉपुलर गाड़ी है पाकिस्तान और इंडिया में। तो ये कह लें कि एक किस्म की समझ लें कि हमारी अपनी गाड़ी है बीटल। 1971 जर्मन गाड़ी है ये वॉक्सवैगन की, और बहुत ही ये पॉपुलर हुई थी। इसका इंजन जो है वो आगे होता है और इसकी डिग्गी जो है वो पीछे होती है। तो पाकिस्तान और इंडिया में तो ये बहुत ही पॉपुलर गाड़ी थी वॉक्सवैगन की बीटल। ख़ासकर ये वाला शेप बहुत ही हिट हुआ था, सुपर हिट। 1971 मॉडल है इसका। अच्छा, ये ओपल कैडेट है, ये 1962 की गाड़ी है। अभी आते हैं रोल्स रॉयस सीरीज़ की तरफ। तो ये जनाब आपकी रोल्स रॉयस है। आपको शक्ल से पता लग गया होगा कि रोल्स रॉयस ही है, क्योंकि ये बहुत ही यूनिक मॉडल होता है। बाकी गाड़ियों से काफ़ी आगे की होती है ये गाड़ी, यानी बाकी गाड़ियाँ होती है और ये गाड़ी प्लस होती है। 1989 मॉडल की रोल्स रॉयस है ये, और इसका नाम है सिल्वर स्पर 2 लेमोजीन। अच्छा, ये लेमोजीन है रोल्स रॉयस की बेसिकली। चेक करें इसकी साइड से, लेंथ चेक करें इसकी। ये पूरा घर है इसके अंदर। तो उस ज़माने के रईसों की गाड़ी लेमोजीन, रोल्स रॉयस की लेमोजीन सिल्वर स्पर लेमोजीन रोल्स रॉयस। रेडियो कैंटीन है पीछे लगा हुआ है सेंटर में, और बहुत ही यूनिक कंडीशन है इसकी। बहुत अच्छी कंडीशन में रखी हुई है, साफ़ सुथरी रखी हुई है। अच्छा जी, अब आपको मैं दिखाता हूँ लेमोजीन, जर्मन्स की लेमोजीन बेंज 600 पुलमैन। ये बेंज 600 पुलमैन है, मर्सिडीज़ बेंज। ये चेक करें, इतनी बड़ी लेमोजीन है, और इसका मॉडल है 1969 का भाई, 1969 का पुलमैन। ये डिप्लोमेट्स टाइप की गाड़ी है, क्योंकि झंडों के लिए जगह भी बनाई हुई है। क्लासिक है ये। अच्छा जी, ये जो है ये रोल्स रॉयस की है, 1989 मॉडल है रोल्स रॉयस सिल्वर स्पर है ये भी, मगर ये लेमोजीन नहीं है, ये नॉर्मल गाड़ी है। 1989 रोल्स रॉयस, ये वो गाड़ी थी जो बड़ी मशहूर हुई थी, इमरान खान के पास भी थी। लोग कहते थे कि इमरान खान के पास रोल्स रॉयस है जिसमें जहाज़ का इंजन लगा हुआ है। एग्जैक्टली वो ये गाड़ी थी, रोल्स रॉयस 1989 मॉडल। अब आते हैं इधर, क्या है हमारे लिए। इधर है फोर्ड थंडरबर्ड। ये जी थंडरबर्ड है फोर्ड की। ये डॉज की है, डॉज मोनाको 1966। थंडरबर्ड का मैं ईयर बताना भूल गया था, 1967 की गाड़ी है वो। अच्छा जी, ये है मर्करी मर्करी कॉमेट है, और इसका बड़ा मज़ेदार कलर है। और ये गाड़ी USA की है, 1961 मॉडल है। ये शेवरलेट है 1960, यूनाइटेड स्टेट्स ऑफ अमेरिका। शेवरलेट में बेल एयर नाम है इस गाड़ी का, बेल एयर मॉडल है, और ये 1960 का मॉडल है। अच्छा जी, आपने काफ़ी सुना होगा बेडफोर्ड ट्रक्स, बहुत ही मशहूर सीरीज़ है। तो बेडफोर्ड की पुरानी मॉडल्स आपको मैं दिखाता हूँ। 1982 बेडफोर्ड, ये देखें, ये सिवा के अंडर काम करती थी, शारजा म्यूनसिपलिटी की अंडर काम करती थी। और ये मॉडल है इसका 19
1982 मॉडल बेडफोर्ड है ये, 1982 मॉडल। ठीक है जी। और बेडफोर्ड की RL ट्रक जो है 1969 मॉडल ये है। ये पाकिस्तान में तो बहुत फिरती रहती है बेडफोर्ड, अभी भी फिरती रहती है, बड़ी मशहूर गाड़ी है पाकिस्तान की ट्रक, खासकर जो है बेडफोर्ड। ट्रक का नाम ही बेडफोर्ड होता है। ये 82 और ये नया मॉडल है और ये पुराना मॉडल है 69। ओके सर, थैंक्स अ लॉट फॉर वाचिंग। और नेक्स्ट वीडियो में आपको पर इससे भी ज़्यादा इम्पोर्टेंट और अच्छी डिटेल्स के साथ हम आएंगे और कोई नई चीज़ आपको दिखाएंगे। और जाते जाते आपको एक दो यूनिक व्हीकल्स दिखाते जाएं, जिसमें से एक ये वाली है, ये बोनस है आपके लिए। ये उस ज़माने में कोई कैंटीन या कोई इस तरह के लिए मूविंग कैंटीन के लिए यूज़ होती थी। और एक और यूनिक व्हीकल आपको मैं दिखाने जा रहा हूँ, ये है। ये भी एक मूविंग डिनर या कुछ कह लें कि एक मूविंग डाइनिंग टेबल लेके फिर रहा है। अच्छा, और ये भी एक यूनिक गाड़ी है। ये 3 बोनस कार्स आपको मैंने दिखा दी हैं। सो थैंक्स अ लॉट एंड थैंक्स फॉर वाचिंग। ये एंड ऑफ द डे मैं आपको मर्सिडीज़ की जो थोड़ी लेटेस्ट है वो भी दिखा देता हूँ। मर्सिडीज़ सीरीज़ की 1979 मॉडल है, 28 SE S सीरीज़ की है। और लास्ट बट नॉट द लीस्ट, द वेरी लास्ट, रोल्स रॉयस, ताकि आपका दिन अच्छा गुजरे। ये है जी रोल्स रॉयस। अब ये मॉडल कौन सा है आई डोंट नो, मगर ऑलमोस्ट 1990s या 1994-95 मुझे इस तरह मुझे मॉडल लग रहा है इसका। ये काफ़ी एडवांस्ड है, काफ़ी एडवांस लग रहा है मुझे। ट्विन कलर का ऑप्शन जो रोल्स रॉयस का नया शेप आजकल भी आ रहा है वो इसी स्टाइल में आ रहा है और 4 सीटर है। थैंक्स फॉर वाचिंग।